बुलाया है। अरे तपस्वी तूने पराई स्त्री की ना तूने पराई स्त्री की तूने पराई स्त्री की नाक उड़ाई है, नाक उड़ाई है, तुझे शर्म नहीं आई। तुझे अरे दुष्ट, उसी नाक के कारण उसी नाक के कारण तेरी मौत आई है। तेरी मौत आई है। देख भूषण, देख देख काल तेरे सामने खड़ा है। काल तेरे सामने खड़ा है। ज्यादा बातें क्यों करनी? ज्यादा बातें क्या करनी? सामने आ और मुझसे युद्ध कर। और मुझसे युद्ध अभी मजा आएगा ना भिड़ो। कर। मेरे रास्ते धाम मेरे राक्षस धाम सामने आ और उससे युद्ध कर। मेरे को जानता नहीं है।